इस वीडियो की जानकारी इंटरनेट से ली गई है। इस दवा का उपयोग करने से पहले डॉक्टर की सलाह निश्चित रूप से आवश्यक है। इस वीडियो को देखने के बाद यदि आप किसी भी दवा का उपयोग करते हैं तो हम किसी भी दुष्प्रभाव के लिए जिम्मेदार नहीं हैं। टाइप्स ऑफ कफ सिरप एंड यूज। खांसी कितने प्रकार के होते हैं? कफ सिरप कितने प्रकार के होते हैं? सूखी खांसी और बलगम वाली खांसी में कौन सा कफ सिरप उपयोग किए जाते हैं? टाइप्स ऑफ कफ खांसी, ड्राई कफ, सूखी खांसी, बिना बलगम की खांसी, नॉन प्रोडक्टिव कफ, कॉज, एलर्जी, पॉल्यूशन, डस्ट, ड्राइनेस इन ट्रकिया, थ्रोट इरिटेशन, बैक्टीरियल इन्फेक्शन, वायरल इन्फेक्शन, ये सब सारा वजह से सूखी खांसी होती है। वेट कफ, गीली खांसी, बलगम वाली खांसी, प्रोडक्टिव कफ, कॉज, कोल्ड फ्लू, वायरल इन्फेक्शन, बैक्टीरियल इन्फेक्शन, ब्रोंकाइटिस, निमोनिया, सीओपीडी, अस्थमा, ये सब के वजह से गीली वाली खांसी होती है। ड्राई कफ ट्रीटमेंट, सूखी खांसी का इलाज, क्लोरफेनेरामाइन, डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन, फिनाइलिफ्रिन, एंटीहिस्टामिनिक एंड एंटी एलर्जिक, एंटी टिश्यू एंड कफ सपर्जेंट, एसीटी-1 कफ सेंट्रोब्रेन, रिलीफ टू ब्लॉकेड नोज। वेट कफ ट्रीटमेंट, बलगम खांसी का इलाज, जो आप सिरप ले सकते हैं उसका कंपोजिशन है लीवोसाल्बुटामोल प्लस एम्ब्रोक्सोल एससीआई प्लस गुआइफेनेसिन, एक्सपेक्टोरेंट, प्रोडक्टिव कफ, ब्रोंकोडायलेक्टर, ओपन लंग्स एयरवे, सीओपीडी, थिन एंड ब्रेक म्यूकस, रिलीफ चेस्ट कंजेक्शन, डीकॉन्जेस्टेंट्स, बंद नाक को खोलने के लिए ऑट्रिविन नजल ड्रॉप्स, उसका कंपोजिशन है ऑक्सीमेटाजोलिन HCl, रिलीफ टू ब्लॉकेड नोज, नजल कंजेशन। तो दोस्तों आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन पर सारे सिरप का इमेज पड़ा हुआ है। आप अपना खांसी का सिम्टम देखते हुए कफ सिरप ले सकते हैं। आपको अगर कहीं सूखी खांसी है तो बेनाड्रिल ले सकते हैं, टास्क डी ले सकते हैं, अस्थाकाइन DX ले सकते हैं, ग्रिलिंगटेक्स ले सकते हैं। और अगर कहीं आपको बलगम वाली खांसी है तो एम्ब्रोडिल LX ले सकते हैं, ब्रोजेडेक्स LS ले सकते हैं, और ये स्पीड सिरप जो आता है केचेट फार्मास्यूटिकल्स का वो ले सकते हैं। थैंक यू, नमस्कार।